Hello students, welcome to Midventure classes. As you have seen in the introduction, on which topic we are going to study, so let's start. Aaj hum lesson number 1, linear equation in 2 variables ke examples question aur practice set 1.1 ke important questions ko explain karungi. First of all, you all mark in your textbooks. Then I am going to explain the sums. Hope you understand it. And meri yahi koshish rahe ki aapko main jitna easy tarike se samjha paun. करो. सो कम टू पेज नंबर 1. मार्क दिस एक्टिविटी, कंप्लीट द फॉलोइंग एक्टिविटी, देन टर्न योर पेज, टेक नेक्स्ट क्वेश्चन. मार्क दिस फर्स्ट एग्जांपल, ओके, सेकंड एग्जांपल, थर्ड एग्जांपल, एंड राइट योर वेरी इंपॉर्टेंट ऑफ दिस क्वेश्चन. थर्ड एग्जांपल आफ्टरवर्ड्स कम टू द एक्सरसाइज प्रैक्टिस सेट 1.1. ओके, in this mark this first question, this activity question. Go to second part, solve the following simultaneous equation. From this question mark second question, third one, fifth one, sixth one, seven and eight. Okay, now come to page number 1 again. Here in this activity, what they have told, आपको बताना है कि ये जो questions दिए हैं, whether it is linear equation or not. तो linear equation का मतलब क्या होता है? हाँ, so you know our general form of linear equation is ax plus b y plus c is equal to 0. हाँ, these are in two variables mean x and y. A, B, C जो numbers होते हैं, they are real numbers and where most important AB will not be equal to 0. This you have to always remember. AB will be not be equal to 0. Okay. Now in this first question, 4m plus 3n is equal to 2n. First question is 4m plus 3n is equal to 2n. Already here two variables are there, m and n. If you see there, their numbers are also real and even their degree is 1. So, इसका मतलब क्या हुआ? ये linear equation है. Why it is linear equation? Two variables each with degree 1. And one more thing, this type of question will come for 1 mark. ये आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आ सकते हैं या आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस में आ सकते हैं एंड इट विल ओनली कम फॉर 1 मार्क. दिस यू हैव टू ऑलवेज रिमेंबर. नाउ इन सेकेंड क्वेश्चन, 3x² माइनस 7y इज इक्वल टू 13. टू वेरिएबल्स आर देयर बट अगर आप यहाँ देखो, फर्स्ट वेरिएबल का जो इन डिग्री है वो क्या है? 2 है. इट इज़ मोर देन 1, सो इट इज नॉट अ लीनियर इक्वेशन. रीजन विल बी डिग्री इज. ओके, नाउ इन थर्ड क्वेश्चन दे हैव गिवन √2x माइनस √5y इज इक्वल टू 16. आप देख रहे हो यहाँ टू वेरिएबल्स है और इनके डिग्री भी 1 है. सो व्हाट इट इज? इट इज अ लीनियर इक्वेशन. अगेन डिग्री इज व्हाट? 1 एंड वेरिएबल इज 2. 0x प्लस 6y माइनस 3 इज इक्वल टू 0. वेरिएबल्स आर 2 बट अगर आप यहाँ नंबर देखो, इट इज़ 0. हमने पहले ही बोला था कि ए एंड बी विल नॉट बी इक्वल टू 0. दैट मीन्स दिस इज नॉट अ लीनियर इक्वेशन. ओके, सो ओनली वी आर गेटिंग 1 वेरिएबल, ओनली 1 वेरिएबल, दैट इज y. फाइन, यार आप यहाँ भी ए लिखे तो टू वेरिएबल्स each with degree 1. Now next question, 0.3x plus 0y minus 36 is equal to 0. Again, if you see, they have two variable but the b jo y hai, y ka jo number hai wo kya hai? 0. To ye linear equation nahi hoga. You have to write only one variable, that is x. Fine. 4 अपॉन एक्स प्लस 5 अपॉन वाई इक्वल टू 4. अगर ये नंबर ऊपर होता तो ये क्या होता?
ये लीनियर इक्वेशन होता है, बट दिस वेरिएबल्स दे आर डाउन. अगर हम इसे ऊपर लेंगे व्हाट विल हैपन, इट विल बिकम नेगेटिव. सो इट इज़ नॉट अ लीनियर इक्वेशन. ओके, द डिग्री ऑफ वेरिएबल इज माइनस वन लिखेंगे. क्या लिखेंगे? द डिग्री ऑफ वेरिएबल इज माइनस वन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट वन. इट इज़ 4xy माइनस 5y माइनस 8 इक्वल टू जीरो. इफ यू सी यर, हमें दो लेटर्स है, दैट इज x एंड y, एंड इनके इंडेक्स 1 एंड 1 है. इफ वी एड दिस इंडेक्स इट विल बिकम 2. सो दैट मीन्स इट इज नॉट अ लीनियर इक्वेशन. द डिग्री ऑफ एक्स वाई इज वॉट? 2. होप यू अंडरस्टैंड. प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट इफ यू वॉन्ट. So now our first example, come to our first example, that is what? 5x minus 3y is equal to 8 and 3x plus y equal to 2. Agar aap ye dono mein dekho, dono equation mein, what is our first equation? 5x minus 3y is equal to 8. This is our first equation. Okay. And second equation is what? 3x plus y is equal to 2. This is our second equation. इफ़ यू सी बोथ द इक्वेशन, हमें यहाँ प्लस और माइनस तो दिख रहा है कि हम इसको वाई को कट कर सकते हैं, बट द नंबर्स आर नॉट सेम. अगर नंबर सेम नहीं है तो हम उसको क्या कर सकते हैं? कट नहीं कर सकते. सो वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू मेक द वेरिएबल वाई जो है उसके नंबर्स क्या होंगे, आपको 3y करने पड़ेंगे. सो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? यू हैव टू मल्टीप्लाई विच इक्वेशन? इक्वेशन, बोथ साइड्स ऑफ इक्वेशन. टू बाय थ्री. ओके, सो अगर आप इस इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई करते हो तो वॉट विल हैपन? 3 × 3x प्लस वाई इज इक्वल टू वॉट? 2 × 3, इट विल बिकम 9x प्लस 3y इक्वल टू 6. इस तरीके से आपका इक्वेशन तैयार हो जाएगा. दिस इज योर थर्ड इक्वेशन. सो नाउ हम क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे. ऐड equation 1 and 3. Okay, add equation 1 and 3. So what is our first equation? Our first equation is 5x minus 3y is equal to 8, and our third equation is 9x plus 3y equal to 6. So now what will happen? Jab aap isko plus karoge, ये 3y एंड 3y ये पूरा चला जाएगा. माइनस एंड प्लस, माइनस 3 प्लस 3 इज इक्वल टू 0. 8 प्लस 6 क्या हो जाएगा? 14. एंड 5x प्लस 9x इट विल बिकम 14x. ओके, सो आपको क्या मिला है? देयरफॉर 14x इक्वल टू 14. देयरफॉर x इक्वल टू 14 अपॉन 14. 14 वंस आर 14. तो आपको x की वैल्यू क्या मिली? 1. What you got? Value of x, 1. Now this value you have to substitute in any of the equation and aapko y ki value dhoondni hai. So instead of, so we will substitute. X equal to 1 in equation 2. Any of equation you can put. Whether it is 1 or 2, कोई भी चलेगा, आप 2 में डाल दो. So what it is, हमारा equation 2 क्या है? 3x plus y equal to 2. Therefore 3 in, sorry for the interruption, I don't know when the video has been stopped. So हमारा क्या हुआ था? 3 × 1 plus y equal to 2. So 3 1 is what? 3. 3 plus y is equal to 2. Therefore y equal to, you have to shift 3 from here. तो 3 plus था, plus का क्या हो गया? Minus हो गया. 2 minus 3 हो गया. तो y क्या मिला आपको? Minus 1 मिला. तो हमारा solution क्या है? X equal to 1 and y equal to minus 1. Take a screenshot of this question. So our next question is activity based question. What has been given? 3x plus 2y is equal to 29 and 5x minus y equal to 18. So our first equation is 3x plus 2y equal to 29, our first equation. Second is 5x minus y equal to 18.
ओके नाउ इफ यू सी हियर अगेन प्लस एंड माइनस इज देयर, वाई का जो साइन है वो क्या है, प्लस और माइनस, तो हमें इसे कट करना पड़ेगा. बट नंबर्स आर नॉट सेम, सो मेकिंग द नंबर सेम व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू मल्टीप्लाई टू बाय टू इन इक्वेशन टू. ओके मल्टीप्लाई इक्वेशन टू बाय व्हाट, टू. सो क्या किया हमने, देयरफॉर 5x इंटू 2 माइनस y इंटू 2 इक्वल टू 18 इंटू 2. सो 5 टू ज़ा इज 10, इट विल बिकम 10x माइनस y इंटू 2 विल बिकम माइनस 2y एंड 18 टू ज़ा इज व्हाट, 36. नाउ वी हैव टू ऐड दिस नंबर. फर्स्ट इक्वेशन इज 3x प्लस 2y इक्वल टू 29 एंड सेकेंड इक्वेशन, थर्ड इक्वेशन क्या बिना हमें, 10x माइनस 2y इक्वल टू 36. ये तो चला गया, 10 प्लस 3 क्या हो गया, 13x हो गया. नाउ ऐड दिस, 9 प्लस 6 इज व्हाट, 9 प्लस 6 इज व्हाट, 15 एंड 1 कैरी हुआ, 2 प्लस 3 5, 5 प्लस 1 6. सो 13 के टेबल में 65 कितना जाता रहता है, 13 5 जाइज 65. तो आपको x क्या मिला, 5 मिला. Now what you are going to do, you are going to substitute this x in equation 1, this x equal to 5 in equation 1. So our equation 1 kya hai, 3x plus 2y is equal to 29. So x ka value kya mila hame, x ka value 5 mila. So x, so 3 into 5 plus 2y equal to 29, 3 5 is 15, 15 plus 2y equal to 29. Therefore 2y equal to 29, 15 को हमने वहाँ शिफ्ट किया वो माइनस हो गया, 29 माइनस 15, 9 माइनस 5 इज 4, 2 माइनस 1 इज 1, तो यू गॉट 2y इक्वल टू 14, देन 2 वहाँ जाएगा डिवाइड हो जाएगा, तो y विल बिकम व्हाट, 7, y विल बिकम 7. सो आंसर इट, x इज इक्वल टू 5, y इज इक्वल टू 7 इज द सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन. ओके टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस. ओके Now I have told this third question is very important. So why it is important? This is somehow different question. ये question जो है example 3 का and even from your practice set question, जो दो questions है, possibility बहुत है कि इनमें से कोई ना कोई questions आता ही है board में. तो इसके लिए ये questions ध्यान से देखो, it is not so hard, it is very easy, but you have to understand what you have to do. अगर आप ये क्वेश्चन देखो, हमारा जो फर्स्ट इक्वेशन है, इट इज़ व्हाट, 15x प्लस 17y इज इक्वल टू 21. दिस इज आवर फर्स्ट इक्वेशन एंड सेकेंड इक्वेशन इज 17x प्लस 15y इज इक्वल टू 11. इफ़ यू सी बोथ द वेरिएबल्स, उनके नंबर्स जो है वो क्या हो गए हैं, वो इंटरचेंज हो गए हैं. इंटरचेंज हो गए इसका मतलब हम किसी को भी मतलब मल्टीप्लाई करके बहुत बड़ा हायर नंबर मिलेगा, फिर कट करने में इट इज़ सो वेद. इंस्टेड ऑफ डूइंग दैट हम क्या कर सकते हैं, इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में लेके आएंगे. पहले दो नंबर को हम ऐड करेंगे, देन वी विल सब्ट्रैक्ट दिस इक्वेशंस, देन वी विल गेट द सिंपलेस्ट फॉर्म, एक्स प्लस वाई एंड एक्स माइनस वाई, ऐसा हमें सिंपलेस्ट फॉर्म मिलेगा. सो इट विल बी वेरी इजी फॉर अस टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. सो वी विल ऐड दिस नंबर फर्स्ट, लेट्स ऐड टू इक्वेशन ऐड इक्वेशन 1 and equation 2. Okay, so our first equation is 15x plus 17y equal to 21. Second equation is 17x plus 15y equal to 11. So 21 plus 11 is 32. 17 plus 15 is 32 y and 15 plus 17 is again 32x. So what you got, 32x plus 32y equal to 32. आपको ऐसे मिल गया. So 32 is common in on both side. So what we will do, we will divide this equation by 32. Dividing both sides of the equation by 32. सो क्या इक्वेशन है हमारा, 32x प्लस 32y इक्वल टू 32. व्हेन यू आर गोइंग टू डिवाइड इट बाय 32, सो व्हाट विल हैपन, सब कट हो जाएंगे, इट विल बिकम 1. सो व्हाट यू गॉट, देयरफॉर x प्लस y इज इक्वल टू 1. सो
मार्क इट थर्ड इक्वेशन, इसको क्या कर दो आप, इसको थर्ड इक्वेशन मार्क कर दो. होप यू अंडरस्टैंड. नाउ वी विल सेम व्हाट वी विल डू, वी विल सब्ट्रैक्ट दिस बोथ द इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकेंड. नाउ सब्ट्रैक्ट इक्वेशन टू फ्रॉम इक्वेशन वन. हमेशा जब सब्ट्रैक्ट करते हो तो उसको एंड नहीं लिखते, फ्रॉम लिखते हैं, ये आपको याद रखना है. ओके, सो आवर इक्वेशन, फर्स्ट इक्वेशन इज, यू हैव टू इक्वेशन सब्ट्रैक्ट इक्वेशन टू फ्रॉम वन. सो व्हाट यू आर गोइंग टू राइट फर्स्ट हियर, 15x प्लस 17y इक्वल टू 21 एंड 17x प्लस 15y इक्वल टू 11. व्हेनेवर आप सब्ट्रैक्ट करते हो, इनकी नीचे के जो नीचे का नंबर है, सेकेंड इक्वेशन जो भी रहता है, उसके साइन क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे. सो इस ये प्लस है तो ये माइनस, दिस इज प्लस इट विल बिकम माइनस, दिस इज प्लस इट विल बिकम माइनस. सो 21 माइनस 11 इज व्हाट, 10. ओके, 17 माइनस 15 इज व्हाट, 2y. देन 17 इज बिगर नंबर तो उसका नंबर के प्लस आ जाएगा उसका साइन. एंड 15 माइनस 17, अगेन 15 से माइनस होता नहीं, 17 माइनस 15 कितना होता है, 2 होता है. बट 17 इज द बिगर नंबर, उसका साइन क्या है, माइनस. हियर इट विल बी माइनस 2x. ओके, नाउ इफ यू सी इन दिस इक्वेशन, आपको सब जगह 2 कॉमन मिलेगा, 2 वन ज़ा 2, 2 वन ज़ा 2, 2 फाइव ज़ा 10. सो हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन को डिवाइडिंग द इक्वेशन बाय 2. सो व्हाट इज आवर इक्वेशन, माइनस 2x अपॉन 2 प्लस 2y अपॉन 2 इक्वल टू 10 अपॉन 2. 2 वन ज़ा 2, 2 वन ज़ा 2 एंड 2 फाइव ज़ा 10. सो हमें क्या मिला, माइनस एक्स प्लस वाई इक्वल टू 5. दिस विल बी आवर फोर्थ इक्वेशन. ओके, ये आपका फोर्थ इक्वेशन हो गया. अब आपको यहाँ एक्स प्लस वाई इक्वल टू 1 मिल गया है, यहाँ आपको माइनस एक्स प्लस वाई इक्वल टू 5 मिल गया है. हम ये दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, थर्ड और फोर्थ इक्वेशन को ऐड करेंगे, क्योंकि वी आर गेटिंग अपोजिट साइन. यहाँ एक प्लस है, यहाँ एक माइनस है, तो x चला जाएगा. सो व्हाट यू आर गोइंग टू डू, ऐड इक्वेशन 3 एंड इक्वेशन 4. So our third equation is x plus y is equal to 1. X plus y equal to 1. और second equation क्या था, minus x plus y equal to 5. हमें इनको add करना था, तो 1 plus 5 क्या हो गया, 6 हो गया. 1 plus 1 2 हो गया, and ये दोनों तो चले गए. So what we got, therefore 2y equal to 6. Then we have shifted 2. 2 यहाँ multiply है, वहाँ तो division हो जाएगा. 2 3s are 6. So therefore y क्या मिल गया आपको, 3 मिल गया. इसी को हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 3 में सब्स्टिट्यूट करेंगे. व्हाट वाज द इक्वेशन 3, एक्स प्लस वाई इक्वल टू 1. तो हमने क्या किया, उसको सब्स्टिट्यूट किया, वाई क्या है 3, तो एक्स प्लस 3 इक्वल टू 1 हो गया. देयरफॉर एक्स इक्वल टू 1 माइनस 3 हो गया. अब 3 से माइनस 1 करो, क्या मिला आपको, 2 मिला. एंड व्हाट इज बिगर नंबर 3, उसका साइन क्या है, माइनस. तो हमने माइनस यहाँ डाल दिया. सो अब आंसर इज एक्स वाई इक्वल माइनस 2, 3 इज द सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन. Please take a screenshot of this. Wait, huh? Now come to a practice set 1.1. इसमें क्या दिया, ये activity based question है. So always whenever you have a question, when you have this question in paper, please try to solve all activities in your paper. Okay. So what is our first question, 5x plus 3y equal to 9 and for second equation is 2x minus 3y equal to 12. As you see here, ये opposite sign है and both numbers are same, तो हमें यहाँ किसी कुछ multiply करने की ज़रूरत नहीं, direct you have to solve the sum. So ये minus plus 3y, 9 plus 12 क्या हो जाएगा, 9 plus 12, 9, 10, 11, 21, इट इज बिकम 21. और ये प्लस वाई माइनस थ्री वाई ये चले गए, तो 5 प्लस 2 क्या हो गया, 7x. ओके, देन 7x यहाँ मल्टीप्लाइड है तो वहाँ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा. x इक्वल 21 डिवाइड बाय 7, तो 7 थ्री साइज वॉट 21, यू गॉट x इक्वल टू 3. नाउ यू हैव टू सब्स्टिट्यूट x इक्वल टू 3 इन एनी ऑफ द इक्वेशन.
तो यहाँ उन्होंने फर्स्ट इक्वेशन में सब्सिट्यूट किया है 5 इंटू वॉट यू आर गोइंग टू पुट 3 प्लस 3 वाई इक्वल टू 9, 5 3 ज़ा इज 15 प्लस 3 वाई इक्वल टू 9, तो डायरेक्ट 15 वाले मुझे शिफ्ट कर दिया 9 माइनस 15। ओके तो क्या हुआ, 9 माइनस 15 क्या होता है, 15 माइनस 9 क्या होता है, 6 होता है, बट 15 इज़ बिगर, उसका साइन क्या है, माइनस, तो आई गोइंग टू पुट माइनस 6, सो देयरफॉर y इक्वल टू माइनस 6 डिवाइड बाई 3, 3 टू ज़ा 6, आपको आंसर क्या मिला, माइनस 2। तो व्हाट इज़ योर सॉल्यूशन, x क्या है 3 है और y क्या है माइनस 2 है, दिस इज योर सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन। ओके नाउ नाउ कम टू सेकेंड क्वेश्चन, दैट इज हम लोग ने प्रैक्टिस सेट 1.1 में सेकेंड क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 2 मार्क किया था इम्पोर्टेंट में। सो वो क्या है, x प्लस 7y इक्वल टू 10 एंड नेक्स्ट इक्वेशन इज 3x माइनस 2y इक्वल टू 7। सो व्हाट इज अवर फर्स्ट इक्वेशन, x प्लस 7y इक्वल टू 10, दिस इज अवर फर्स्ट इक्वेशन एंड सेकेंड इक्वेशन इज 3x माइनस 2y इक्वल टू 7, दिस इज अवर सेकेंड इक्वेशन। ओके नाउ एज यू सी हियर अपोजिट साइन है, बट ये नंबर 7 माइनस 2 ये जो क्या है बड़ा है, ठीक है, तो देन व्हाट यू आर गोइंग टू, यहाँ क्या है 3x है, हम क्या करेंगे इक्वेशन 1 के भी x को क्या कर देंगे 3x बना देंगे, फाइन हम इसको भी 3x बना देंगे। सो व्हाट यू विल डू, यू विल मल्टीप्लाई इक्वेशन 1 बाय 3। सो व्हेन यू आर गोइंग टू मल्टीप्लाई इक्वेशन 1 बाय 3, हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, वो 3x प्लस 7 3 ज़ा 21y इक्वल टू 30, ये हमें मिल जाएगा, दिस इज अवर थर्ड इक्वेशन, फाइन। नाउ बोथ द साइन आर सेम, तो उसके लिए हमें क्या करना है, वी आर टू गोइंग टू सब्ट्रैक्ट, व्हाट सब्ट्रैक्ट, यू आर गोइंग टू सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 2 फ्रॉम इक्वेशन 3। ओके सो राइट हियर सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 2 फ्रॉम इक्वेशन 3, तो 3 इक्वेशन क्या हो गया, ऊपर आ जाएगा, दैट इज 3x प्लस 21y इक्वल टू 30 एंड 3x माइनस 2y इक्वल टू 7, फाइन। सो अब क्या सब्ट्रैक्शन में क्या होता है, नीचे के सब नंबर्स के साइन चेंज होते हैं, सो ये प्लस है तो क्या होगा, ये माइनस हो गया, माइनस है तो क्या हो गया, प्लस हो गया, एंड अगेन इट विल बिकम माइनस, तो 30 माइनस 7 इज व्हाट 23, ओके 21 प्लस 2 इज व्हाट 23, और ये दोनों क्या हो गए, चले गए, सो आपको क्या मिल गया, देयरफॉर वाई इक्वल टू 23 अपॉन 23, 23 वन ज़ा 23, व्हाट यू गॉट, वाई इक्वल टू 1। नाउ सेम थिंग क्या करोगे, आप ये इक्वेशन को किस में भी सब्स्टिट्यूट करोगे, सो आई एम गोइंग टू सब्स्टिट्यूट इक्वेशन 1, सब्स्टिट्यूट वाई इक्वल टू 1 इन इक्वेशन 1, फाइन। सो व्हाट इज अवर इक्वेशन 1, हाँ दैट इज एक्स प्लस 7y इक्वल टू 10, देयरफॉर एक्स प्लस 7 इंटू 1 इक्वल टू 10, देयरफॉर एक्स प्लस 7 वन ज़ा 7 इक्वल टू 10, देयरफॉर x इक्वल 10 माइनस 7, देयरफॉर x यू गॉट, 10 माइनस 7 क्या है 3 है, तो हमें x 3 मिल गया। सो लास्ट में आप आंसर करोगे, प्लीज़ ऑलवेज लास्ट में आपने आंसर लिखना है और उसको बॉक्स में सब्स्टिट्यूट कर, बॉक्स में बनाना है, अदरवाइज आप सब सम रॉन्ग करोगे और लास्ट में ये मेंशन नहीं करोगे तो आपके हाफ मार्क कट हो जाएंगे सब करेक्ट होने के बावजूद, फाइन। देयरफॉर x एंड y का वैल्यू क्या मिला, x इज 3 एंड y इज 1, ये हमारा सोल्यूशन है, फाइन। ओके प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस, ओके नाउ अवर थर्ड क्वेश्चन जो हमने मार्क किया था 2x माइनस 3y इक्वल टू 9 एंड टू एक्स प्लस वाई इक्वल टू 30, ओके
अगर आप यहाँ देखो जो वाई का नंबर है, वाई का नंबर यहाँ 3 है, यहाँ कुछ नहीं है, तो व्हाट वी आर गोइंग टू चेंज? जरूरत है क्या चेंज करने की? टेल मी। सो क्या है यहाँ? एक्स का वेरिएबल यहाँ 2 है, यहाँ भी 2 है, हम डायरेक्टली इनको सबट्रैक्ट करके कट कर सकते हैं। सो वी विल डू लाइक दिस। ओके, सो आवर फर्स्ट इक्वेशन इज 2x-3y = 9। दिस इज आवर फर्स्ट इक्वेशन। एंड आवर सेकेंड इक्वेशन इज 2x + y = 13। दिस इज आवर सेकेंड इक्वेशन। सो नाउ व्हाट यू आर गोइंग टू डू, यू आर गोइंग टू सबट्रैक्ट इक्वेशन 1 फ्रॉम इक्वेशन 2। ओके, सबट्रैक्ट इक्वेशन 1 फ्रॉम इक्वेशन 2। फाइन, सो इक्वेशन 1 को 2 से करना है, तो इक्वेशन 2 क्या होगा? ऊपर आएगा, दैट इज 2x + y = 13 एंड 2x - 3y = 9। हमें क्या करना था? सबट्रैक्ट करना था। तो यहाँ प्लस है तो ये माइनस हो गया, यहाँ माइनस है तो ये प्लस हो गया, ये माइनस है तो सॉरी प्लस है तो क्या हो गया? माइनस हो गया। सो 13 - 9 इज व्हाट? 4। एंड 1 + 3 इज व्हाट? 4। तो आपको क्या मिल गया? 4y = 4। 2 और 2 तो चलेंगे। ओके, सो देयरफॉर y = 4/4, 4 × 1 = 4, आपको y क्या मिल गया? देयरफॉर y = 1। सो दिस वैल्यू y = 1 आप कोई भी इक्वेशन में सब्सिट्यूट कर लो। सो सब्सिट्यूट y = 1 इन इक्वेशन 2। ओके, हम इक्वेशन 2 में कर रहे हैं, तो व्हाट इज अवर इक्वेशन 2? 2x + y = 13, देयरफॉर 2x + 1 = 13, देयरफॉर 2x = 13 - 1, 1 वहाँ चला गया, माइनस हो गया, देयरफॉर 2x = 12, देयरफॉर x = 12/2, 2 6 = 12, व्हाट यू गॉट? x = 6, आपको x क्या मिल गया? 6 मिल गया। तो x एंड y क्या मिला? x हमें क्या मिला है? 6 मिला है, y क्या मिला है? 1। यह आपका सोल्यूशन है। ओके, प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस आंसर।